क्या तुमने कभी सोचा कि जब डॉक्टर नहीं होते थे तब पहले के जमाने में लोग अपना इलाज कैसे करते होंगे? तो देखो, शरीर पे कट या घाव हो जाने पे लोग हल्दी का पेस्ट लगाते थे, क्योंकि हल्दी में नेचुरली एंटीसेप्टिक गुण होता है जो इन्फेक्शन को रोककर जल्दी ठीक करता है। इसके बाद सर्दी, खांसी या बुखार होने पे तुलसी के पत्ते और काली मिर्च को पानी में उबाल कर उसका काढ़ा पीते थे, जिससे तुरंत आराम मिलता था। अंत में हड्डी टूट जाने पे लोग हड़जोड़ नामक इस पौधे का चटनी बनाकर उपयोग करते थे, जिससे हड्डियां डबल स्पीड से जुड़ता था।